उन्होंने शहरियों को खबरदार किया है कि गाड़ियों के धुएं और शोर की जांच लाजमी करवाएं, क्योंकि आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियों के खिलाफ अब जीरो टॉलरेंस पॉलिसी नाफिज कर दी गई है। EPA पंजाब ने ऐलान किया है कि लाहौर से एक सख्त तरीन माहौलियाती मुहिम का आगाज हो चुका है, जिसका मकसद फजाई आलूदगी कम करना और शहरियों को साफ फिजा फराहम करना है। तो अगर आप अपनी गाड़ी सड़क पर रखना चाहते हैं तो फौरी तौर पर अपनी गाड़ी की एग्जॉस्ट टेस्टिंग मुकम्मल करवाएं और ग्रीन स्टिकर हासिल करें, क्योंकि अब सिर्फ वही गाड़ियां सड़क पर चल सकेंगी जो पंजाब के माहौलियाती मयार पर पूरा उतरेंगी।